हेलो एवरीवन, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। सो आज हमारे पास आई है फिर से एक स्टैंडर्ड, वो भी BS6 स्टैंडर्ड है। इसके अंदर आवाज़ की तो आपको पता रहता है कितनी दिक्कतें आती हैं। कभी कभार तो हम टाइमिंग से भी सेट कर देते हैं, बट टाइमिंग से आजकल ना हो नहीं पा रही, क्योंकि आवाज़ें ऐसी ऐसी आ रही हैं कि टाइमिंग का इशू बहुत ज़्यादा रहता है इसके अंदर। क्योंकि आवाज़ें इतनी समझ में नहीं आती, कभी कभार हम भी ना कंफ्यूज से रहते हैं कि क्रैंक की आवाज़ आ रही है कि या टाइमिंग की गरारी होगी आ रही है कि हेड की आ रही है या फिर ऑयल नहीं चढ़ रहा। इतनी सारी दिक्कतें कैसे बताएंगे, तो आप एक बार स्टार्ट करके चेक ही कर लें। हमने सीट खोलने से पहले हमने कहा चला एक वीडियो ही बन जाए। आवाज़ चेक करिए तो किसकी आवाज़ है ये सुनिए आवाज़ इसकी कैसी है। तो आपने देखा ही होगा कि कैसी आवाज़ है इसके अंदर। हम भी खुद भी कंफ्यूज रहते हैं आवाज़ों से ज़्यादातर, कि हमें तो करनी है एक बार खोलें या दो बार खोलें। ऐसे तो हमें इतनी कोई वो नहीं है कि हम बार बार गाड़ी को खोलें। हमारा तो काम एक समय कस्टमर हमारा एकदम ओके होना चाहिए, हम एक ही बार में काम कर देते कंप्लीट। हमें खोलने की कोई ज़रूरत भी नहीं है। चलिए इसका खोल लेते हैं। पहले ये चैम्बर, आपको पता टाइमिंग का इशू बहुत ज़्यादा होता है। टाइमिंग का इशू होगा तो अभी पता चल जाएगा इसके अंदर। अगर टाइमिंग का इशू ना हुआ फिर हम खोलेंगे इसका हेड, क्योंकि क्रैंक तक तो बात कोई पहुंची नहीं है अभी तक। नीचे नीचे ही है, क्रैंक तक कहाँ जाएगी, नीचे ही नीचे का साउंड लग रहा। तो खोल लेते हैं इसका चैम्बर, हम फिर आगे मिलते हैं। ओके, इसकी टाइमिंग प्लेट निकाल लेते हैं इसकी। ये रही इसकी वाशले, दोनों शिमे, वाशले नहीं शिमे जो होती है। तो देखिए टाइमिंग के अंदर चाल है ना, ये फ्री भी है और आपको पता फ्री तो होनी चाहिए, बिना फ्री के तो काम ही नहीं होता। ये लगा लेते हैं इसके अंदर बोल्ट। तो सबसे पहले इसको करेंगे टॉप पे। अब इसको करेंगे यहाँ से टॉप पे। ये यहाँ पे इसका प्रेशर टूटा, आ गया टॉप पे। ठीक है, ये देखिए टाइमिंग की जो गरारी है ना, देखिए चाल है इसके अंदर, है ना चाल। और इसको बाहर निकाल देते हैं। ये देखिए इसके अंदर भी है। तो क्या करना है हमने, ये पहली ऑलरेडी एडजस्टेबल है, जो इसके अंदर पिने लगी हुई हैं एडजस्टेबल है। और ये न्यू मॉडल है UC इंजन। ठीक है, तो UC इंजन में क्या है कि आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। टाइमिंग की आवाज़ें जो बंद है, ये चाल जितनी भी चाल है ना, ये ख़त्म करते सारी आपकी इंजन की आवाज़ साइलेंट हो जाएगी। तो साइलेंट होते जाती साउंड का अपने आप ही मज़ा आ जाएगा। तो चलिए इसका जो इसकी चाल है ना, पहले ये ख़त्म करते हैं। पर चाल ख़त्म करने के बाद ये ज़रूर देखें कि इसके अंदर प्ले ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि प्ले नहीं होगी तो आवाज़ नहीं आ जाएगी, घाँ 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 करने की। ठीक है, तो लेके इसके आते तेरे भी चाबी। ये हमने इसके पिन के नट बोल्ट लूज़ कर दिए, तो इसको कर दिया हमने लूज़। ये हो गया, काफ़ी हद तक इसको लूज़ कर दिए जाते हैं। ठीक है, तो अब क्या करें, देखिए इतनी वो है कि इसको आप हाथ से ही कर सकते हैं, पर हम चाबी से करेंगे, क्योंकि हमारी जो आदत है ना वो चाबी पे ही सेट है। ये देखिए ये जो गरारी है ना, ये नीचे डाउन होगी, यहाँ पे ये नीचे डाउन कर दिया हमने, सेट किया हो गई। ठीक है, ये लगा दिया हमने इसका नेट। तो आ गई दूसरी की बारी, इसको भी हम कर देंगे हल्का सा। ये हो गया, ये भी सेट। ठीक है, तो ये भी हो गई सेट। ठीक है, ओके। और इसको नेटों को रखना फुल टाइट। ये हो गई। तो अब ये लगाते हैं इसके अंदर शिमे। ये लग गई दोनों शिमे, ये लग गई इसकी प्लेट, लगाएंगे इसके यहाँ के बोल्ट। ओके, ये लगा दिया हमने मैग्नेट। ये तो इसके सारे पेच वगैरह टाइट हो गया। तो एक और चीज़ बताना है, BS6 कभी भी जो आपने गाड़ी खोली इसके मैग्नेट पे देखें, ये देख रहे हैं ये कितने हैं, काफ़ी सारे। क्योंकि BS6 में ये सिस्टम होता है और ओल्ड मॉडल में खाली एक होगा, सिंगल ही बना हुआ। और कभी भी अगर ये चैम्बर खोले या किसी चीज़ के लिए भी, जैसे चैन सेट भी डालना, कुछ भी डालना, तो इस ऑयल का ये सेर है सील, यहाँ पे ओल्डरिंग लगी होती है, इसका जरूर ध्यान रखें। ये तो फिलहाल हमारी चैम्बर में देखो चिपकी हुई है तेरी, क्योंकि हमने देख ली थी। अगर आप खोले तो आप हमेशा ध्यान रखें इस चीज़ के लिए। इसको लगा देते हैं। तो चैम्बर इसका पैक हो चुका है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसको स्टार्ट करके चेक करेंगे कि आवाज़ कैसी रही इसकी। आवाज़ सुन लीजिए कैसी है, साइलेंट हुई नहीं, बिल्कुल ही आवाज़ गायब हो गई सारी। कितनी कटकट की आ रही थी।
आवाज नहीं आ रही बिल्कुल भी, आवाज हो गई एकदम गायब, साइलेंट बाय साइलेंट। ये देखिए सिलेंसर हमने यहाँ से बंद कर दिया और ये देखिए आवाज सुनिए, सारी आवाज गायब, गाड़ी हो गई गूंगी एकदम साइलेंट, एकदम बढ़िया। पर एक शिकायत है आपसे, वीडियो तो मैं आपके लिए इतनी सारी बनाता हूँ पर आप मेरे चैनल को ना फॉलो नहीं करते। वीडियो जरूर देख लेते हैं, वीडियो पूरी देख के स्किप कर देते हैं। कम से कम उसको फॉलो तो कर लो दोस्तों, फॉलो करके इसको लाइक करा करो, सब्सक्राइब तो करना ही करना है। अगर आप कमेंट्स वगैरह भी भेजोगे, कुछ आप पूछते हो तो मैं बताता ही हूँ, उसको फॉलो करना जरूरी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, हमारे चैनल को फॉलो ना करना भूले। ओके बाय।